Hello everyone, so this is a course for UPSC CSE examination, and in this course the theme is Let's Crack UPSC CSE, and under this theme we are dealing with the current affairs. Okay, this is RISE 2.0 series. What is RISE 2.0? In this series we are doing 80 days crash course. Okay, and Academy is presenting 80 days crash course for you for prelims 2020, right? And my job is to complete the current affairs, and we have done with the polity, we have done with the international relations, economics, and now comes economics, environment, and now comes culture, right? So today we are dealing with the culture, a very very important or very very interesting topic of the UPSC CSE. ठीक है, so आज के topic के अंदर culture start करते हैं, right? But before that, if you want to crack UPSC CSE with India's largest learning platform, then here comes the get subscription link that you will find on the Unacademy website as well as Unacademy application, and after clicking on that, you will after getting the subscription, you will get the following features, right? Daily live classes will be there, structured courses will be there, means from scratch till end, each and everything will be covered by the Unacademy, right? All your preparation related to UPSC CSE will be done by the Unacademy, right? Live tests and quizzes are there, and unlimited access, means you can watch the video as many times you like, okay? Right? And these are the top educators. See, Unacademy is India's largest learning platform, and approximately 80 plus top educators are there on Unacademy, right? And these are some list of the Unacademy educators, right? And the different courses like polity, history, current affairs, economy, geography, optional courses, UPSC CSE in batches also, in batch form also, we are providing you the preparation. We are doing the preparation. We will provide you batch forms. Batch forms ka matlab kya hota hai? Jaise offline classes ke andar batch hota hai. इसी तरह से ऑनलाइन क्लासेस के अंदर बहुत सारे टीचर्स ग्रुप बनाकर आपको पढ़ाएंगे, राइट? दैट इज नोन एज यूपीएससी सीएससी बैच. ठीक है, सो दोज हु आर कंफर्टेबल इन द बैच फॉर्म, दे कैन टेक द क्लासेस इन द बैच फॉर्म, राइट? एंड दिस इज द चार्ज शीट. फॉर वन ईयर इट विल कॉस्ट यू अराउंड 44,000, एंड फॉर टू ईयर्स इट विल कॉस्ट यू अराउंड 64,000. एंड लाइव डीबी इज द कोड, दिस इज इंपॉर्टेंट कोड. सी, दिस विल गिव यू व्हाट, 10% डिस्काउंट प्लस माई गाइडेंस हाउ टू यूज Unacademy platform. ठीक है, if you use this live DB code, I am there for you for each and every point of time of your preparation. At each and every time point of time of your preparation, right? So 39,600 will be the effective fees, ठीक है, for the 1 year, and 57,600 will be the effective fees for the 2 years. And this is very low fees. Why? Because in this single subscription you will get prelims, means optional subject. Your optional will also be covered in this one. ठीक है. Along answer writing program, along with the test series, all these things will come along the test series, along with the test series, current affairs, interview preparation will also be there. So UPSC CSE का ये क्या है? ये complete package है. इसके अंदर 80 plus top educators की team होगी जो आपके साथ हमेशा साथ रहेगी in your preparation, right? So this is about the what, Unacademy subscription, and my courses on plus is right now economy course is there and international relations course is there, right? And हाँ, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है. देखिए, यूट्यूब पे कुछ कोर्सेज चल रहे हैं, दैट इज फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर यू. ठीक है, एंड दैट इज इंपॉर्टेंट फॉर यू, राइट? एंड फर्स्ट कोर्स इज दिस वन, इंडिया स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस, थर्सडे फ्राइडे सैटरडे. ठीक है, ये क्लास चलती है 3 डेज के लिए. ठीक है, एंड राइस 2.0 संडे से वेनसडे राइस 2.0 चलता है, राइट? एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, दिस इज इंपॉर्टेंट, राइट? सो जैसे ऑल ऑफ यू आर डिमांडिंग सर जुलाई मंथ वाइज करंट अफेयर ले गए, तो जुलाई का करंट अफेयर देखिए, राइस 2.0 तक जून तक तो कवर हो ही जाएगा, फिर जुलाई का अपन मैराथन सेशन करेंगे. ठीक है, we will do marathon session in this one, and single day ke andar, theek hai, we will do that one, August 5, 4 p.m. This is the time, August 5, 4 p.m. is the time, theek hai. So do join this one, this is going to be very very important class for you, theek hai. So August 5, 4 p.m. complete current affairs of July month for prelims 2020, jaise apan ne pehle kara tha, waise apan iske andar karte hain, right? I hope this is clear to everyone. चलिए, फॉर एनी क्वेरीज ऑन सब्सक्रिप्शन यू कैन कॉल मी ऑन दिस नंबर 8788248734. दिस इज माय नंबर, एंड दिस इज द टेलीग्राम ग्रुप इन विच आई विल अपलोड द पीडीएफ. ठीक है, सो दैट्स ऑल अबाउट दिस थिंग, एंड हियर कम्स अवर फर्स्ट टॉपिक, मीना बहारानी फेस्टिवल. ठीक है, मीना बहारानी फेस्टिवल क्या है ये हम समझते हैं. देखिए, अभी क्या हुआ है कि अभी लॉकडाउन के अंदर ये फेस्टिवल बना था, तो उसके अंदर बिल्कुल भीड़ नहीं आई. ठीक है, लॉकडाउन के कारण. ठीक है, तो विदाउट मास्क ये फेस्टिवल बना, दैट्स व्हाई इट इज इन द न्यूज, राइट? तो मीना बहरानी फेस्टिवल क्या है? 7 डे लोकल फेस्टिवल है, कहां पर? केरला में. तो फर्स्ट क्वेश्चन कैन बी फ्रॉम दिस वन. ठीक है, केरला का मीना बहरानी फेस्टिवल दैट टू प्लेस एट द श्री कुरुम्बा भगवती टेम्पल कोडंगलूर एनुअली ये फेस्टिवल बनता है, राइट? द फेस्टिवल स्टार्ट्स व्हेन वन अमंग द रॉयल फैमिली. देखिए, इसके अंदर क्या होता है, एक रॉयल फैमिली होती है. ठीक है, रॉयल फैमिली के अंदर से कोई एक पर्सन, ठीक है, एक अनफोल्ड करता है क्या, पत्तू कूड़ा. पत्तू कूड़ा क्या होता है? पत्तू कूड़ा होता है रेड अम्ब्रेला. मैं दिखाता हूँ आपको कैसा होता है. ठीक है, यूज फॉर डिक्लेयरिंग द
कमेंसमेंट ऑफ द भैरानी फेस्टिवल, ठीक है, दिस इज द पत्थपुकड़ा, जिस टाइप का रेड अम्ब्रेला होता है वो खोलता है और फिर फेस्टिवल स्टार्ट हो जाता है, उसके बाद पहले वो जाते हैं और फिर उसके बाद कॉमन पीपल जाते हैं, ठीक है, तो दिस इज हाउ द फेस्टिवल स्टार्ट्स, राइट, मीना भैरानी फेस्टिवल। अब देखिए इसमें बहुत अच्छी अच्छी कहानी है इसके अंदर, ठीक है, तो अब इस टेम्पल के बारे में सब पढ़ लेते हैं पहले, कुरुम्बा भगवती टेम्पल, ठीक है, इट इज अ हिंदू टेम्पल सिचुएटेड इन द कोदंगलूर केरला, विच वॉज वंस अ पोर्ट सिटी, एक समय पर ये पोर्ट सिटी हुआ करता था चेरा किंग्स का, ठीक है, चेरा किंग्स का एक समय पर पोर्ट सिटी हुआ करता था, एंड इज एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ देयर कैपिटल महादयापुरम, ठीक है, महादयापुरम का एक इंपॉर्टेंट इंटीग्रल पार्ट हुआ करता था, दिस इज इंपॉर्टेंट प्लेस, है ना, इंपॉर्टेंट प्लेस पे लोकेटेड है, पोर्ट सिटी हुआ करता था चेरा किंग्स का, ग्रीक एंड रोमन्स ऑल्सो न्यू द सिटी एज मुजिरी, ठीक है, तो ग्रीक और रोमन्स के टेक्स्ट के अंदर भी ये है मुजिरी नाम से इस सिटी को बताया जाता है, राइट, तो आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन, पोर्ट सिटी, ठीक है, ये जो ये था कंदुगल्लूर जो है वो क्या था, एक पोर्ट सिटी था, तो ये भी पूछ सकते हैं इसके बारे में भी, इसके अंदर मीना भैरानी फेस्टिवल के बारे में भी आपसे पूछ सकते हैं, राइट, चलिए नेक्स्ट इज दिस वन, अकॉर्डिंग टू द पॉपुलर नरेटिव, इसके अंदर ही पढ़ रहे हैं अपन, श्री कुरुम्बा भगवती, ठीक है, भगवती इज एसोसिएटेड विद टू लीजेंड्स, अब देखो यहाँ पे दो लीजेंड है, एक है कन्नगी, कन्नगी आपने पढ़ा होगा, एक देखिए संगम लिटरेचर के अंदर एक एपिक है जिसको बोलते हैं शिलापत्तिग्रम, मतलब ड्रामा एक नाटक, ठीक है, इस तरह से शिलापत्तिग्रम, ठीक है, शिलापत्तिग्रम क्या है कि उसकी हीरोइन है उस नाटक की, उस तमिल एपिक की क्या है हीरोइन है कौन, कन्नगी, ठीक है, और ये तमिल एपिक लिखा किसके गया है, इलंगो अडिगल, इनके द्वारा ये लिखा गया, इलंगो अडिगल, विच इज एसोसिएटेड विद द पत्नी कल्ट, ठीक है, पत्नी कल्ट से एसोसिएटेड है, अब इस सब चीजों को हम इसके अंदर आपको बताएंगे व्हाट इज दिस ऑल अबाउट, ठीक है, तो देखिए इसके अंदर क्या है, एक तमिल एपिक है शिलापत्तिग्रम, उसके अंदर कन्नगी एक हीरोइन है, ठीक है, हीरोइन ऑफ दिस एपिक, ठीक है, शिलापत्तिग्रम की, विच इज एसोसिएटेड विद द पत्नी कल्ट, ठीक है, इट इज बिलीव दैट द टेम्पल वॉज बिल्ड बाय द चेरा किंग फॉर कन्नगी, कन्नगी के लिए टेम्पल ही बनाया गया, ये जो टेम्पल है दैट इज रिलेटेड टू द कन्नगी, ठीक है, ये श्री कुरुम्बा भगवती टेम्पल जो है दैट इज रिलेटेड टू द व्हाट, रिलेटेड टू द कन्नगी, अब कन्नगी की कहानी क्या है ये देखते हैं, देखिए जो एपिक है मतलब उसका कुछ कहानी होगा, राइट, एंड ये एक स्टैचू भी है कन्नगी की चेन्नई के अंदर, ठीक है, तो आप ये देख रहे हैं यहाँ पे एक कोर्ट है, ठीक है, और यहाँ पे कन्नगी, और यहाँ पे देखिए इसके हाथ में क्या है, एक इसका कंगन, ठीक है, तो आप इसकी स्टोरी समझते हैं, शिलापत्तिग्रम क्या है ये आपको समझ में आ जाएगा, राइट, तो देखिए कन्नगी क्या थी, एक वाइफ थी, ठीक है, और बहुत ही फेथफुल वाइफ थी, फेथफुल वाइफ थी, सिंपल फेथफुल, ठीक है, इसका इनके जो हस्बैंड थे दैट इज कोवलम, ये अब कैरेक्टर्स आ सकते हैं एग्जाम के अंदर संगम लिटरेचर से रिलेटेड, कोवलम इनके हस्बैंड थे, ठीक है, सो कन्नगी और कोवलम, ठीक है, अब कोवलम क्या थे, कोवलम एक बहुत ही वेल्दी वेल्दी मर्चेंट के सन थे, ठीक है, तो ये क्या करते हैं, एक बार बाहर जाते हैं, ठीक है, और कोवलम गेट एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स विद द माधवी, और माधवी क्या थी, माधवी डांसर थी, ठीक है, अब जो कोवलम होते हैं वो सारे पैसे माधवी के ऊपर क्या कर देते हैं, खर्च कर देते हैं, ठीक है, माधवी वॉज डांसर, और एक दिन पता चलता है माधवी वॉज नॉट फेथफुल विद द कोवलम, ठीक है, तो कोवलम वापस जाते हैं कन्नगी के पास, कन्नगी की स्टोरी है ये, ठीक है, कन्नगी के पास जाते हैं और उनको सब कुछ बताते हैं, और इनके पास अब पैसे नहीं होते तो इनको बिजनेस स्टार्ट करना होता है, तो कन्नगी इनको क्या करती है, अपना कंगन देती है, ठीक है, एक कंगन देती है, जाओ उसको बेच दो, ये बेचने जाते हैं मार्केट के अंदर, कहानी है, अब देखो कहानी की तरह सुन लो उसको, मार्केट के अंदर बेचने जाते हैं कंगन को, ठीक है, और कंगन में मार्केट वाले को लगता है कि यार इसके पास ये कंगन कहाँ से आया, गोल्ड का, ठीक है, और वो क्या करता है, राजा को बोल देता है, और एक्सीडेंटली उस वक्त रानी का कंगन खोया होता है, तो इसको किसको, कोवलम को, कोवलम को एग्जीक्यूशन कर देते हैं, कोवलम का कि इसने कंगन चुराया, एग्जीक्यूशन कर देते हैं, अब क्या होता है, अब जब कन्नगी को इससे पता चलता है तो कन्नगी जाती है कोर्ट के अंदर, ठीक है, और ये उसका दूसरा कंगन लेकर, और ये बताती है कि देखो वो कंगन मेरा था, उसने चुराया नहीं था, ठीक है, और मैं उसकी पत्नी हूँ, राइट, सो दिस इज द स्टोरी ऑल अबाउट, राइट, और इसके बाद ये श्राप देती है और वो मदुराई जो किंगडम है पूरा, वो मदुराई किंगडम पूरा खत्म हो जाता है, ऐसा बोला जाता है कन्नगी के अंदर, तो कन्नगी इज ए कल्ट, एक कल्ट है, ठीक है, पतिव्रती प्रतिव्रता नारी का कल्ट है, ठीक है, तो दैट इज नोन एज कन्नगी कल्ट, ठीक है, इसकी स्टैचू भी है, बहुत ही फेमस है, शिलापत्तिग्रम इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जामिनेशन, ठीक है, तो आपको इसके अंदर क्या करना है, आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन, तो आपको इसके अंदर क्या करना है, कन्नगी का एक तो राइटर, ये शिलापत्तिग्रम का एक तो राइटर याद रखना है,
इलांगो एडिगल, ठीक है, एक एपिक है, ठीक है, इसके अंदर इसके करेक्टर्स याद रखते हैं, स्टोरी तो याद हो ही गई होगी आपको, राइट। सो दूसरा देखो इसके अंदर दो चीजें ना, देखो अकॉर्डिंग टू पॉपुलर नरेटिव श्री कुरुम्बा भगवती इज एसोसिएटेड विद टू लीजेंड्स, एक तो हो गया कन्नगी और दूसरा जो है वो दैट इज गॉडेस भद्राकाली, ठीक है, भद्राकाली ऑफ द काली दुर्गा दारुका स्टोरी पार्ट ऑफ भगवती कल्ट, ये भगवती कल्ट का पार्ट है गॉडेस भद्रकाली, ठीक है। इट इज बिलीव दैट द सेज परशुराम, परशुराम जो थे द सिक्स्थ अवतार ऑफ लॉर्ड विष्णु बिल्ड दिस टेम्पल, इस टेम्पल को उन्होंने बनाया, इस तरह से ये बोला। तो दो दो कहानी चल रही है, एक तो कन्नगी का बोला जाता है, ठीक है, कन्नगी कल्ट के लिए बोला जाता है कि इस टेम्पल के अंदर कन्नगी कल्ट होगा, ठीक है, और दूसरा क्या है, दूसरा इस गॉडेस भद्रकाली के बारे में बताया जाता है, ठीक है। तो आई होप दिस इज क्लियर टू एवरी वन, दिस इज अबाउट दिस वन, राइट। तो ये अपना हो गया मीना भैरानी फेस्टिवल, ठीक है, ऐसे याद करना होगा तुमको, कहीं से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, राइट। तो ये समझ गए मीना भैरानी फेस्टिवल्स क्या है, कि इसके अंदर अपन ये देखेंगे, सबसे पहले तो ये एनुअली होता है केरला के अंदर, 7 days का लोकल फेस्टिवल है, ठीक है, और पत्तूकूड़ा ऐसे पूछ सकते हैं, व्हाट डू मीन बाय द पत्तूकूड़ा प्रीलिम्स के अंदर, ठीक है, तो एक रेड अम्ब्रेला है, पत्तूकूड़ा इज रिलेटेड टू, तो उसमें ऑप्शन हो सकता है मीना भैरानी फेस्टिवल, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। फिर इस तरह से पूछा जा सकता है कि श्री कुरुम्बा भगवती टेम्पल, इसके अंदर ये फेस्टिवल होता है, ठीक है, इस टेम्पल के अंदर रॉयल फैमिली वो पत्तूकूड़ा लेकर जाती है और उसके पीछे फिर कॉमन पीपल्स आता है, ठीक है, तो इस तरह का ये होता है। ये पूछ सकते हैं कि भाई कहाँ पर सिचुएटेड है, राइट, ग्रीक एंड रोमन्स के अंदर भी इसका जिक्र है, ठीक है, मजूरी नाम से इस सिटी का, राइट। तो ये सब चीजें आप देख लीजिएगा, गॉडेस भद्रकाली एंड कन्नगी इसके अंदर ही है। नेक्स्ट इज गोतीपुआ डांस, ठीक है, गोतीपुआ डांस क्या होता है, ये उड़ीसा का डांस है, उड़ीसा का, और इसके अंदर आप देखोगे तो ये सब लोग क्या है, ये लड़के हैं, ठीक है, लड़कियों के भेष के अंदर लड़के, और गोतीपुआ का मतलब ये होता है सिंगल बॉय, ठीक है, तो बॉय है ये लड़के हैं, ये दिख रहे हैं लड़के जैसे, बट अगर इनको गहराई से देखोगे आप तो आपको पता चलेगा ये लड़के हैं, लड़कियों की ड्रेस पहन रखी है, राइट। तो गोतीपुआ इन द उड़िया मीन्स सिंगल बॉय, ठीक है, बट द डांस इज परफॉर्म इन द ग्रुप्स, ठीक है, द बॉयज आर रिक्रूटेड, रिक्रूट किया जाता है इनको, ठीक है, रिक्रूटमेंट होता है इनका टू लर्न एंड डांस एट ए वेरी यंग एज, बहुत ही यंग एज से इनको बता दिया जाता है, भैया देखो तुम्हारी जिंदगी के अंदर क्या है, डांस ही करना है, ठीक है, तो तुम डांस करोगे लड़कियों के कपड़े पहनकर, ठीक है, ऐसा इनको बता दिया जाता है, एंड अंडर गो ट्रेनिंग, इसके लिए ट्रेनिंग दी जाती है अंटिल देयर एडोलसेंस, ठीक है, वेन देयर एड्रोजेनस अपियरेंस बिगेन टू चेंज, ठीक है, यहाँ तक तब तक जब एडोलसेंस हो जाते हैं तब तक इनको ट्रेनिंग दी जाती है, फिर इनका रिक्रूटमेंट के बाद इनका जॉब लगता है और फिर डांस करते हैं, ठीक है। तो अब ये गोतीपुआ डांस का क्या है, ये समझो कि पहले के जमाने के अंदर जब महारीज जो होती थी, महारीज फीमेल डांसर्स हैं टेम्पल्स की, ठीक है, डांसेस फ्रॉम स्टार्टेड डिक्लाइनिंग, ये डिक्लाइन होने लग गया था कि फीमेल डांसर नहीं थे, तो मेल डांसर कंटिन्यू द ट्रेडिशंस, मेल डांसर्स ने अपनी जिम्मेदारी उठाई कि हमारी जिम्मेदारी है कि हम डांस करेंगे और फीमेल की तरह ड्रेसअप करेंगे, फीमेल डांसर की तरह, एंड वी विल डू दैट वन, ठीक है, तो इसके अंदर इसमें ये होगा, राइट। इन गोतीपुआ द डांसर्स themselves sings, डांसर्स ही गाते हैं, ठीक है, वही गाते हैं, गाने की भी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे, देखो लड़के लोग जो है ना पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे कि हम डांस भी करेंगे गाएंगे भी, डोंट वरी महारीज नहीं कर रही, तो वी विल डू दैट वन, ठीक है। तो गोतीपुआ ट्रेडिशनल डांस फ्रॉम द ओडिसी फोल्क इज इन प्रेज ऑफ लॉर्ड जगन्नाथ, लॉर्ड जगन्नाथ की प्रेज के अंदर ही करा जाता है, दैट इज अबाउट द गोतीपुआ डांस, ठीक है। नेक्स्ट डांस इज मोहिनी अट्टम, ठीक है, मोहिनी अट्टम डांस देखते हैं अपन इसके अंदर, देखो सबसे पहले तो उसका कॉस्ट्यूम देखो, कॉस्ट्यूम इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे तो व्हाइट कलर का कॉस्ट्यूम है, ठीक है, इसके अंदर गोल्डन एम्ब्रॉयडरी हो रहा है, बॉर्डर जो है गोल्डन है, ठीक है, इसके अंदर आप देखोगे यहाँ पर जूरा पिन भी है, ठीक है, यहाँ पर देखोगे तो गोल्डन कलर का ज्वेलरी भी है, ये सब चीजें आप देखेंगे, तो ये क्या है मोहिनी अट्टम का कॉस्ट्यूम, ठीक है। अब इसका देखते हैं इसका डांस कैसे होता है, ये अपन देखते हैं, राइट। चलिए कॉस्ट्यूम क्या है, इज ऑफ स्पेशल इंपॉर्टेंस, सबसे पहले कॉस्ट्यूम की बात कर लेते हैं, इंपॉर्टेंस इन द मोहिनी अट्टम विद व्हाइट एंड ऑफ व्हाइट बीइंग द प्रिंसिपल कलर, प्रिंसिपल कलर क्या है व्हाइट और ऑफ व्हाइट, ये प्रिंसिपल कलर है, ठीक है, एंड प्रेजेंस ऑफ द गोल्ड कलर ब्रॉकेट डिजाइन, ठीक है, गोल्ड कलर का ब्रॉकेट डिजाइन है इसके अंदर, ठीक है, देयर इज नो स्पेशल फेशियल मेकअप, कोई स्पेशल फेशियल मेकअप नहीं है इसके अंदर, ठीक है, सिंपल नेचुरल ब्यूटी है, ठीक है। द डांसर वियर्स अ लेदर स्ट्रैप विद अ बेल्ट, घुंघरू, ठीक है, घुंघरू पहनते हैं, जैसे आपने इस पिक में तो नहीं दिख रहा होगा आपको, यहाँ पर देखेंगे तो ये घुंघरू भी है इनके, ठीक है, एंकलेट्स के ऊपर, ठीक है। तो इस तरह का क्या है, इस तरह का इनका क्या होता है कॉस्ट्यूम होता है, कॉस्ट्यूम इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इस पर कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं, ठीक है। मोहिनी अट्टम, मोहिनी अट्टम के अंदर क्या होता है, जनरली नरेट द स्टोरी ऑफ द फेमाइन डांस ऑफ द विष्णु, विष्णु मोहिनी जो अवतार है वो विष्णु का, मोहिनी जो है वो विष्णु का अवतार है, राइट।
And reference of the Mohiniyattam can be found in the text व्यवहारमाला घोष यात्रा, व्यवहारमाला और घोष यात्रा के अंदर इनका रेफरेंस पाया जाता है। ठीक है, ठीक है, तो इन दो टेक्स्ट के अंदर मोहिनीअट्टम का रेफरेंस पाया जाएगा व्यवहारमाला एंड घोष यात्रा के अंदर, राइट। चलिए, द हैंड गेस्टर्स, हैंड गेस्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, जो हाथों की कलाएं बनाते हैं, ठीक है, तो उसको हैंड गेस्टर्स बोलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। दिस आर जनरली 24 इन द नंबर्स आर मेनली अडॉप्टेड बाय द हस्त लक्षिणा लक्षणा दीपिका। ये एक और टेक्स्ट है, हस्त लक्षणा दीपिका से इन्होंने लिए हैं हैंड गेस्टर्स। ठीक है, तो जैसे भी वो करते हैं अपना हैंड गेस्टर करते हैं, उसके अंदर से ये हस्त लक्षण दीपिका के अंदर से लेते हैं। ठीक है, फ्यू आर बोरोड फ्रॉम द, और कुछ 24 तो बोरोड करें हस्त लक्षण दीपिका से, और कुछ नाट्यशास्त्र, अभिनय दर्पण और बालाराम भारतम। ठीक है, बालाराम भारतम, इनसे, इन तीन टेक्स्ट से लिए गए हैं। ये सब क्या है, हस्त लक्षणा दीपिका, नाट्यशास्त्र, अभिनय दर्पण एंड बला भारतम, ये आपको याद रखने होंगे। तो ये तो याद हो जाएगा, हस्तलक्षण, नाट्यशास्त्र, अभिनय दर्पण और बालाराम भारतम आपको याद करना है। और इसके अलावा जो व्यवहारमाला एंड घोष यात्रा, इसमें से कुछ लिया नहीं है, इसके अंदर रेफरेंस है, मोहिनीअट्टम का रेफरेंस है इसके अंदर। कभी कभार ये दे देते हैं कि जो हैंड गेस्टर्स है वो व्यवहारमाला में से लिया है, तो आपको याद रहता है मोहिनीअट्टम, व्यवहारमाला, इस तरह से तो आप टिक करके आ जाते हैं आंसर में। ठीक है, बट दिस इज नॉट राइट। तो हस्तलक्षण दीपिका, नाट्यशास्त्र, अभिनय दर्पण एंड बालाराम भारतम के अंदर से ये लिए गए हैं हैंड गेस्टर्स। ठीक है, अब ये देख लो भाई, डांस देख लो इनका। ठीक है, इनके हैंड गेस्टर्स देखो, हाथों पे ध्यान दीजिए। ठीक है, ये जो हैंड गेस्टर्स बना रहे ना, ये देखिए यहाँ पर अलग बना रहे हैं और यहाँ पर अलग बना, जो भी हैंड गेस्टर्स बना रहे हैं, अब देखिए चेंज कर लिया हैंड गेस्टर्स, तो ये सब क्या है, ये सब इन्होंने कहाँ से सीखा है, हस्तलक्षण दीपिका, अभिनय भारतम, ठीक है, अभिनय दर्पण एंड बालाराम भारतम और नाट्यशास्त्र। ठीक है, यहाँ से इन्होंने ये सब लिए, राइट। ठीक है, तो अब इसका, इनका डांस देखो, आप डांस देखोगे तो ये कॉस्ट्यूम तो देख लिया आपने, अब ग्रेसफुल डांस, स्वैगिंग बॉडी मूवमेंट, मतलब झटका नहीं पड़ता इधर, अब्रप्ट जर्क और सडन लीप्स नहीं है। देखिए, अब झुककर भी कैसे आएंगी, ऐसे ब्रेक डांस नहीं करती है, झुककर भी आएंगी तो बहुत ही शालीनता से झुककर आएंगे। ठीक है, तो स्वैगिंग बॉडी मूवमेंट बोलते हैं इसको, ग्रेसफुल स्वैगिंग बॉडी मूवमेंट, नो अब्रप्ट जर्क, कोई अब्रप्ट जर्क नहीं है। ठीक है, और सडन लीप्स, ठीक है, इट लेज एम्फेसिस ऑन द एक्टिंग, एक्टिंग के ऊपर ज्यादा एम्फेसिस, वेयर द डांसर आइडेंटिफाई हिमसेल्फ विद द हरसेल्फ विद द करेक्टर, डांसर अपने आप को क्या करते हैं, करेक्टर की तरह प्ले करते हैं, करेक्टर के रोल में प्ले करते हैं। ठीक है, तो ये डांस है, देखिए इसके अंदर आपको ये रखना है, ग्रेसफुल स्वैगिंग बॉडी मूवमेंट्स विद नो अब्रप्ट जर्क और सडन लीप्स। ठीक है, इस तरह से होता है, और खुद ही एक्टिंग करते हैं, कोई एक्टर के फॉर्म, कोई मतलब उनको एक्टिंग करना होता है तो करेक्टर से उनको आइडेंटिफाई करना होता है, राइट। नेक्स्ट इज कलमकारी पेंटिंग, तो कलमकारी पेंटिंग क्या है ये हम देखते हैं, पहले इस पेंटिंग को देख लीजिए आप, फिर हम इसके बारे में बात करते हैं, कलमकारी पेंटिंग के बारे में। देखिए, अब कलमकारी पेंटिंग के अंदर देखेंगे तो दो तरह से डेराइव हुई है, तो कलम और एक कारी। ठीक है, कलम और कारी, तो कलम का मतलब तो आपको पता है पेन, और कारी का मतलब कोई कारीगरी करना, क्राफ्टमैनशिप करना। ठीक है, दैट इज नोन एज कारी, क्राफ्टमैनशिप। ठीक है, दिस पेंटिंग्स आर मेड ऑन द क्लोथ, क्लोथ पे होती हैं, इट इज हैंड पेंटेड एज वेल एज ब्लॉक पेंटिंग, ब्लॉक पेंटिंग, ब्लॉक पेंटिंग होती है, और हैंड पेंटेड भी हो सकती है या फिर ब्लॉक्स प्रिंटिंग हो सकती है इसके अंदर। ठीक है, विद वेजिटेबल डाइज, और डाइज क्या है, वेजिटेबल डाइज अप्लाइड ऑन द क्लोथ, क्लोथ के ऊपर वेजिटेबल डाइज होती है, राइट। इज दिस क्लियर टू एवरीवन? चलिए, द आर्ट ऑफ द पेंटिंग यूजिंग ऑर्गेनिक डाइज ऑन द क्लोथ वॉज पॉपुलर इन द सेवरल पार्ट ऑफ द इंडिया, सेवरल पार्ट ऑफ इंडिया के अंदर ये ऑर्गेनिक डाइज ऑन द क्लोथ, ये सेवरल पार्ट ऑफ इंडिया के अंदर है। ठीक है, द आर्ट इज मेनली रिलेटेड टू डेकोरेटिंग टेम्पल्स इंटीरियर, दिस पेंटेड क्लोथ पैनल्स, ठीक है, विच वॉज डेवलप इन द 15th सेंचुरी अंडर द पेट्रोनेज ऑफ विजयनगर रूलर्स, विजयनगर रूलर्स के पेट्रोनेज के अंदर डेकोरेटिंग टेम्पल्स के लिए काम आती है, और ऑर्गेनिक डाइज ऑन द क्लोथ, क्लोथ के ऊपर ऑर्गेनिक डाइज अपन यूज करते हैं, दैट इज नोन एज कलमकारी पेंटिंग। ठीक है, एंड दे आर वेरी ड्यूरेबल, बहुत ड्यूरेबल है, ठीक है, क्योंकि वेजिटेबल डाइज नेचुरल कलर्स को यूज करें, फ्लेक्सिबल इन द साइज एंड मेड अकॉर्डिंग टू द थीम, थीम के अकॉर्डिंग होता है, और थीम क्या होता है, थीम होता है रिलीजियस मैथोलॉजिकल थीम्स होंगी, जैसे रामायण, महाभारत, हिंदू रिलीजियस मैथोलॉजी, तो ये आपको कलमकारी से आपको ये याद रखना है। पेडाना टाउन जो है कृष्णा डिस्ट्रिक्ट के अंदर, आंध्र प्रदेश के अंदर, वो कलमकारी के लिए फेमस है। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है, पेडाना, राइट। तो कलमकारी का मतलब समझ गए, कलम का मतलब क्या होता है, पेन, कारी का मतलब क्राफ्टमैनशिप। ठीक है, और इसके अंदर हमने ये पढ़ा है कि भाई ये थीम के ऊपर बेस्ड होती है, इसके अंदर वेजिटेबल डाइज अपन यूज करते हैं, नेचुरल है, ड्यूरेबल है। ठीक है, और थीम्स जैसे रामायण, महाभारत, हिंदू रिलीजियस मैथोलॉजी, ये सब चीजें होती हैं। ठीक है, और पेडाना टाउन है, पेडाना टाउन कृष्णा डिस्ट्रिक्ट के अंदर आंध्र प्रदेश में, जो वहां पर कलमकारी को
कलमकारी के लिए उस टर्म को जाना जाता है, राइट। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन, है ना। तो ये अपन ने इसके अंदर समझा है। अब देखिए इसकी दो डिस्टिंक्ट स्टाइल्स होती है, श्री कलाहस्ती स्टाइल और मसूलीपट्टनम, ठीक है। श्री कलाहस्ती और मसूलीपट्टनम, ये आपको याद रखना है कि ये दो स्टाइल इसके अंदर होती है, राइट। तो टू डिस्टिंक्टिव स्टाइल्स, मसूलीपट्टनम इज इन्फ्लुएंस बाय द पर्शियन आर्ट। ये मसूलीपट्टनम क्या है, पर्शियन आर्ट है, ठीक है। एंड मोटिव्स लाइक द ट्रीज, फ्लावर्स एंड लीव्स, डिजाइन्स आर प्रिंटेड यूजिंग द ब्लॉक्स, ब्लॉक पेंटिंग्स का, ठीक है। ब्लॉक पेंटिंग क्या होता है मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा, ठीक है, नेक्स्ट क्लास के अंदर, ठीक है। तो ब्लॉक्स के यूज करके करते हैं मसूलीपट्टनम पर्शियन आर्ट, ये आपको याद रखना है, मसूलीपट्टनम से पर्शियन आर्ट, ठीक है। श्री कलाहस्ती, ठीक है, कलाहस्ती स्टाइल फ्लरिश्ड अराउंड द टेम्पल्स, ठीक है, विद हिंदू पैट्रोनेज, हिंदू पैट्रोनेज, दस हैज एन ऑलमोस्ट रिलीजियस आइडेंटिटी, वेयर इन द कलम इज यूज फॉर द फोर हैंड फ्री हैंड ड्राइंग ऑफ द सब्जेक्ट एंड फिलिंग द कलर्स इज डन बाय द हैंड, ठीक है। तो ये हिंदू पैट्रोनेज के अंदर है, श्री कलाहस्ती हिंदू पैट्रोनेज, और ये पर्शियन आर्ट के अंदर है, ठीक है, पर्शियन आर्ट के अंदर है मसूलीपट्टनम स्टाइल, ठीक है। ये आपको ये दोनों इस तरह से याद रखनी है, राइट। नेक्स्ट इज मिथिला पेंटिंग, मिथिला पेंटिंग देख लीजिए एक बार, ठीक है। देखिए मिथिला पेंटिंग अगर आप देखेंगे तो इस तरह की पेंटिंग है, इसके अंदर बॉर्डर जो डबल बॉर्डर की पेंटिंग होती है, एक फर्स्ट थिंग इज दिस वन, डबल बॉर्डर पेंटिंग, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स बनाए हैं, ठीक है। ये देखिए ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स हैं, शेप्स इस तरह से, ज्योमेट्रिकल शेप्स, ठीक है, और डबल बॉर्डर सिस्टम है ये, तो दैट इज नोन एज व्हाट, मिथिला पेंटिंग, मधुबनी पेंटिंग भी इसको बोलते हैं अपन, ठीक है। करेक्टराइज बाय द कॉम्प्लेक्स ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स, ये आपको याद रखना है, ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स होते हैं इसके अंदर। दीज कलर्स आर ऑफन ब्राइट एंड पिगमेंट्स लाइक लैम्प ब्लैक और ग्रे आर यूज्ड टू क्रिएट ब्लैक एंड ब्राउन रेस्पेक्टिवली, ब्लैक और ब्राउन बनाने के लिए इनको यूज कराया जाता है, ठीक है, लैम्प ब्लैक और ऑक्रे को, ठीक है। तो आप ये देखेंगे कि ये नेचुरल कलर्स इसके अंदर यूज करे जा रहे हैं, ठीक है, इसके अंदर भी नेचुरल कलर्स यूज करे जा रहे हैं, राइट। आप देखिए इट इंक्लूड्स डबल लाइन बॉर्डर्स, जैसे मैंने आपको बताया, तो बोल्ड यूज ऑफ कलर्स, ऑर्नेट फ्लोरल पैटर्न्स, ठीक है, फ्लोरल पैटर्न्स देखेंगे आप, ऑर्नेट फ्लोरल पैटर्न्स अगर आप देखेंगे इसके अंदर तो आपको दिख जाएंगे फ्लोरल पैटर्न्स इसके अंदर, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह के पैटर्न्स जो होते हैं, राइट, और ऑर्नामेंट्स तो यूज कर ही रहे हैं इसके अंदर, राइट। एग्जेगरेट फेशियल फीचर्स, फेशियल फीचर्स को बड़ा एग्जेगरेट करके दिखाया जाता है इसके अंदर, राइट। और मिथिला पेंटिंग इट कॉमनली इंक्लूड्स डबल लाइन बॉर्डर्स, बोल्ड यूज ऑफ कलर्स, ऑर्नेट फ्लोरल पेंटिंग्स, एग्जेगरेटेड फेशियल फीचर्स एंड इज टू डायमेंशनल विद नो शेडिंग। ये बिल्कुल याद रखो, टू डायमेंशनल होता है, टू डी के अंदर बनाते हैं इसको, कोई शेडिंग नहीं होता है इसके अंदर, थ्री डी का लुक नहीं आता है, शेडिंग नहीं होता है इसके अंदर, टू डी टू डायमेंशन होता है। इंस्टेड ऑफ ब्रशेज ऑब्जेक्ट लाइक ट्विग्स, मैच स्टिक्स एंड इवन फिंगर्स आर यूज टू क्रिएट, तो अंगली से, फिंगर से या फिर मैच स्टिक से या फिर ट्विग्स से, इससे बनाया जाता है, ठीक है, ब्रशेज यूज नहीं करते इसके अंदर, ठीक है। तो आई होप मिथिला पेंटिंग इज क्लियर टू एवरीवन, राइट, प्लीज लेट मी नो दैट एवरीथिंग इज क्लियर, कोई प्रॉब्लम, कोई समस्या। चलिए नेक्स्ट इज इट इज डन, जैसे मैंने आपको बताया, देखिए इसके अंदर अभी अगर मान लीजिए कोई दीवार पे इसकी पेंटिंग बनानी पड़ेगी, ठीक है, तो दीवार को क्या करना पड़ेगा, पहले काउडंग या फिर फ्लोर पे पेंटिंग बनानी पड़ेगी, तो काउडंग और मड लगाना पड़ेगा इसके अंदर, काउडंग और मड, ठीक है, दीवार पे लगा दिया आपने काउडंग और मड, ठीक है। फिर उसके ऊपर राइस का पेस्ट करना, देखिए फ्रेशली प्लास्टर्ड वॉल यूजिंग राइस पेस्ट एंड द वेजिटेबल कलर्स, वेजिटेबल कलर और राइस पेस्ट से इसको क्या करना पड़ेगा, इसको फिर कवर करना पड़ेगा फॉर कमर्शियल पर्पस, फिर इसके ऊपर पेंटिंग बनेगी, राइट। फॉर कमर्शियल पर्पस द वर्क इज नॉट नाउ बीइंग डन ऑन द पेपर क्लॉथ कैनवास, अब कमर्शियल पर्पस के लिए इनको क्या है, पेपर वेपर पे करने लग गए, ठीक है, क्लोथ पे करने लग गए, कैनवास पे, पहले ऐसे करते थे, राइट। मैन हैव ऑल्सो गॉट इन्वॉल्व अलॉन्ग विद द वीमेन, मैन और वीमेन दोनों करते हैं हम इनको, ठीक है। इट हैज बीन गिवन ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग, GI टैग है मिथिला पेंटिंग के अंदर, और ये आपको याद रखना है, ठीक है, इसको मधुबनी पेंटिंग भी बोलते हैं, बिहार के अंदर है, राइट। नेक्स्ट इज कथकली डांस, कथकली डांस, कथा, कथा का मतलब समझते हैं क्या होता है, स्टोरी, कली का मतलब क्या होता है, ड्रामा, कथा कली, ठीक है, स्टोरी सुना रहे हैं इसके अंदर, तो स्टोरी होगा तो कोई करेक्टर भी होगा, अब करेक्टर होगा तो उसको आइडेंटिफाई करना होगा, तो आइडेंटिफाई कैसे करते हैं करेक्टर को, कि ये विलन है, कि ये हीरो है, ठीक है, इसको कैसे, ये रॉयल है, इसको कैसे करते हैं, बाय द कलर्स, तो कलर्स वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, कथा कली के अंदर कलर्स प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल, राइट। तो देखो कथा मीन्स स्टोरी, कली मीन्स ड्रामा, कथा कली इज एसेंशियली एन ऑल मेल ट्रॉप परफॉर्मेंस, ठीक है, मेल परफॉर्म करते हैं इसके अंदर, राइट। अब आप इसके अंदर देख रहे हैं ये ब्लैक कलर का दिख रहा है और ये एक्शन भी ऐसे कर रहा है, तो ये करेक्टर क्या है, इविल करेक्टर है, ठीक है, ब्लैक रिप्रेजेंट इविल, ठीक है। इसी तरह से
डिफरेंट डिफरेंट कलर्स डिफरेंट डिफरेंट रिप्रेजेंटेशन इसके अंदर करता है राइट। और इनका जो फेशियल मेकअप होता है दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दिस फेशियल मेकअप इज इंपॉर्टेंट। और देखेंगे आप इनके सर के ऊपर हेडगेयर भी होगा, एक सर के ऊपर आप देखेंगे तो हेडगेयर भी होगा राइट। सो एलोबरेट फेशियल मेकअप अलॉन्ग विद द हेडगेयर इज यूज फॉर द डिफरेंट करेक्टर्स, डिफरेंट डिफरेंट करेक्टर्स के लिए यूज किया जाता है राइट। चलिए तो अब देखिए कलर्स कैसे, ग्रीन नोबिलिटी, ग्रीन कलर होता है वो नोबिलिटी के लिए होता है, डिविनिटी एंड वर्चू के लिए होता है। रेड पैचेस जो होते हैं वो रॉयल्टी के लिए होता है, रेड जो होगा बिसाइड द नोज, रेड पैचेस बिसाइड द नोज रॉयल्टी के लिए होता है। ब्लैक जो होगा इविल और विकेडनेस के लिए होगा ठीक है। येलो जो होगा सेंट और विमेन के लिए होगा। कंप्लीटली रेड पेंटेड फेस होगा इविल के लिए। एंड व्हाइट बियर्ड होगा हायर कॉन्शियसनेस एंड डिविनिटी, हायर कॉन्शियसनेस और डिविनिटी के लिए क्या होगा व्हाइट बियर्ड ठीक है। कि इनको क्या मिल गया, इनको भ्रम की उपलब्धि हो गई है ठीक है, इनको व्हाइट बियर्ड वाला मतलब मोक्ष की उपलब्धि हो गई है राइट। तो डिफरेंट कलर्स ऑफ देयर डिफरेंट हैव देयर ओन सिग्निफिकेंस, दिस आर द डिफरेंट डिफरेंट कलर्स हैविंग डिफरेंट डिफरेंट सिग्निफिकेंस दैट इज कथकली, कथा प्लस कली ठीक है, दिस इज नोन एज कथकली राइट। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। चलिए कथकली क्या है, मोस्ट कथकली रिसाइटल्स आर ग्रैंड रिप्रेजेंटेशंस ऑफ इटर्नल कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन गुड और इविल। ये क्या है, अच्छाई और बुराई की लड़ाई है ठीक है। इसके अंदर देखो अब एक इविल होगा और एक अच्छा आदमी होगा ठीक है, गुड पर्सन ठीक है। ये दोनों आपस के अंदर फिर ये बताए जाएंगे कि अच्छाई जीत जाती है ठीक है, बुराई के ऊपर अच्छाई की विजय, इस तरह की इसके अंदर होता है इटर्नल कॉन्फ्लिक्ट। इटर्नल कॉन्फ्लिक्ट जो है बिटवीन गॉड एंड इविल, गुड एंड इविल, इसके अंदर ये रिप्रेजेंटेशन करता है ठीक है। इट ड्रॉज इट सीन्स फ्रॉम द स्टोरीज नरेटेड इन द एपिक्स एंड पुराण, एपिक्स और पुराण से नरेट टू दिस के। इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज बलाड ऑफ ईस्ट ठीक है, इसको बलाड ऑफ ईस्ट भी बोलते हैं कथकली को, ये भी आपको याद रखना पड़ेगा कथकली ठीक है, कथा और कली ठीक है, इससे आपको इसको याद रखना पड़ेगा ठीक है। तो समझ गए, इसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है इनका फेशियल मेकअप, ये फेशियल मेकअप है ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, प्लस हेडगेयर ये यूज करते हैं ये। तो इसके अंदर ऐसे भी पूछा जा सकता है कि एलोबरेट फेशियल मेकअप किस के अंदर करते हैं, कथकली के अंदर करते हैं या फिर किस, चार पांच आपको डांस दे दिए जाएंगे राइट ठीक है। चलिए कथकली नाइन इंपॉर्टेंट फेशियल एक्सप्रेशन नोन एज नवरस ठीक है, नवरस ठीक है, नाइन एक्सप्रेशन है जिसको नवरस बोला जाता है ठीक है राइट। और टॉट टू कन्वे द डिफरेंट इमोशंस ठीक है। कथकली इज जनरली परफॉर्म इन द ओपन थिएटर, ओपन थिएटर के अंदर परफॉर्म किया जाता है, कवर्ड विद द कोर्स मैट्स और टेम्पल प्रीमाइसेस विद लश ग्रीन ट्रीज ऑफ केरला प्रोवाइडिंग ए बैकड्रॉप ठीक है। एक बहुत ही अच्छा इसके अंदर क्या होता है कि बहुत ही नेचुरल सा डांस होता है ये ठीक है, ओपन एयर थिएटर के अंदर होता है, थिएटर्स के अंदर होता है राइट। और ये सब चीजें होता है, ब्रास लैंप इज यूज फॉर लाइटिंग, एक ब्रास लैंप यूज करा जाता है लाइटिंग के लिए ठीक है। तो दिस इज अबाउट व्हाट, दिस इज अबाउट द कथकली। अब नेक्स्ट इज कुचिपुड़ी डांस ठीक है, कुचिपुड़ी डांस भी पढ़ लेते हैं। तो डांसेस तो आपके यही हो जाएंगे ठीक है। तो इसके अंदर क्या होगा, कल्चर के अंदर आपका बहुत सारा स्टैटिक पोर्शन भी हो जाएगा, ऑलमोस्ट काफी कुछ स्टैटिक पोर्शन में हो जाएगा ठीक है आपका, प्लस करंट अफेयर्स तो हो ही रहे हैं ठीक है। क्योंकि इसका करंट अफेयर्स क्या है, करंट अफेयर्स के अंदर तो एक लाइन आपको देखना पड़ेगा ठीक है। बस बाकी तो क्या है, बाकी तो ये वही चीज़ है जो कि आप स्टार्टिंग में पढ़ते हैं। तो देखिए कुचिपुड़ी डांस ये क्या है, इंडियन एम्बेसी इन यूएस के अंदर लॉन्च करा है एक ऑनलाइन कुचिपुड़ी डांस कोर्स टू बीट कोविड 19 ब्लूज। तो ये कोविड 19 ब्लूज, दैट्स व्हाई इट इज इन द न्यूज़ कि कुचिपुड़ी डांस करोगे तो कोविड 19 से मतलब जो भी आपका डिप्रेशन है ये सब चला जाएगा, इस तरह की चीज़ें राइट, यूएस के अंदर कर रहे हैं डांस राइट। चलिए तो कुचिपुड़ी डांस वॉज ओरिएंटेड फ्रॉम द प्लेस नोन एज कुचिपुड़ी इन द कृष्णा डिस्ट्रिक्ट ऑफ आंध्र प्रदेश ठीक है, आंध्र प्रदेश के अंदर है कुचिपुड़ी ठीक है। तो ठीक है ये याद तो ही रहेगा आपको, उसको ट्रिक्स विक्स तो बताया नहीं क्या, बहुत ही वियर्ड ट्रिक्स है इसकी, तो मैं अवॉइड कर रहा हूँ उसको ना, कभी फ्राइडे की सीरीज में याद करा देंगे आपको कि कहाँ पर है किस तरह से है राइट। क्योंकि यहाँ पे कुछ मतलब फ्राइडे वाली जो सीरीज होती है सबको पता है, फ्राइडे पे 5:30 पे सीरीज होती है जो कि अपन जिसमें अपन मगअप करते हैं ठीक है। तो उसके अंदर कभी आर्ट एंड कल्चर के अंदर ही डांसेस ले लेंगे, सब कुछ याद करा देंगे उस वैसे आपको ट्रिक्स से ठीक है। तो जो बच्चे ट्रिक्स में कंफर्टेबल हैं वो देख सकते हैं इसके अंदर राइट। अब देखिए तीर्थ नारायण यति एंड हिज डिसाइपल सिद्धेंद्र योगी ऑर्गेनाइज एंड फाउंडेड द मॉडर्न वर्जन ऑफ कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी का मॉडर्न वर्जन तीर्थ नारायण यति और सिद्धेंद्र योगी इनके डिसाइपल ने, इन्होंने फाउंड करा था मॉडर्न वर्जन ऑफ कुचिपुड़ी ठीक है। तो आई होप कुचिपुड़ी डांस इज क्लियर टू एवरीवन। इसके अंदर और क्या है, ग्रेजुअली डेवलप एज ए सोलो डांस ठीक है, फॉर्म
एंड टूडे वी कैन सी बोथ मेल एंड फीमेल परफॉर्मिंग इट, दोनों मेल और फीमेल इसको परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। कुचिपुड़ी साथ थीम्स रिलेटेड टू वैष्णविज्म, ठीक है, लॉर्ड कृष्णा, रुक्मणी, सत्यभामा एंड अदर मिथ्स, ठीक है। तो ये कुचिपुड़ी भी क्या है, एक तरह से मैथोलॉजिकल करेक्टर्स के ऊपर बेस्ड है डांस, राइट, मैथोलॉजिकल करेक्टर्स पे डांस बेस्ड है, दैट इज कुचिपुड़ी, राइट। फीचर्स क्या है, इट इन्वॉल्व्स डिफिकल्ट फुट मूवमेंट्स है एंड जनरली टीम परफॉर्मेंस, बहुत ही डिफिकल्ट होते हैं फुट मूवमेंट इसके, ठीक है, बट फिर भी करते हैं, ठीक है। मोस्ट ऑफ द कुचिपुड़ी रिसाइटल्स आर बेस्ड ऑन द स्टोरीज ऑफ भगवत पुराण बट हैव ए सेकुलर थीम, भगवत पुराण के ऊपर ये हैं कुचिपुड़ी, बहुत सारे कुचिपुड़ी डांस के रिसाइटल जो है भगवत पुराण के ऊपर है एंड एक सेकुलर थीम होती है इसके अंदर, ठीक है। तो कुचिपुड़ी डांस इज रिलेटेड टू द हिंदू माइथोलॉजी, इस तरह का नहीं होता है, एक सेकुलर थीम के ऊपर ये चलता है, ठीक है। अगर आपके ऐसा क्वेश्चन है कि पर्टिकुलर कोई रिलीजन का नाम दे रखा हो, नहीं, सेकुलर थीम पे रहता है, राइट। अब देखिए इसके फीचर्स, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सब देखेंगे इसके फीचर्स। अच्छा ये बताएं कि सबको समझ में आ रहा है ये सब चीजें, ठीक है, पास तो नहीं हो रहा बच्चों, प्लीज लेट मी नो, प्लीज लेट मी नो दैट एवरीथिंग इज क्लियर टू आवर, कोई भी तरह की समस्या हो रही है आपको, जैसे कि बफरिंग एंड ऑल, ठीक है। चलिए तो देखिए, ईच प्रिंसिपल करेक्टर्स इंट्रोड्यूस हिमसेल्फ, कोई भी करेक्टर होगा ना तो अपने आप को इंट्रोड्यूस करेगा ऑन द स्टेज विद द दारू, ठीक है। अभी वो नहीं है जो आप समझ रहे हैं, ठीक है, ये क्या होता है, स्मॉल कंपोजिशन ऑफ डांस एंड सॉन्ग, अपने आप को इंट्रोड्यूस करना है तो जिसके उसका करेक्टर बताएगा, जैसे कोई करेक्टर है, ठीक है, मान लो कोई करेक्टर है, ठीक है, इविल करेक्टर है कोई, तो वो अपना डांस करके और ये बताएगा देखो भाई मैं ये हूँ, तो वो दारू जो है दैट इज व्हाट, दैट इज ए स्मॉल कंपोजिशन ऑफ द डांस एंड द सॉन्ग, डांस और सॉन्ग का एक स्मॉल कंपोजिशन है, ठीक है। स्पेसिफिकली कोरियोग्राफ्ड फॉर द रिवेलेशन ऑफ द करेक्टर, वो अपने करेक्टर को बताएगा कि देखो हम ऐसा करेक्टर है, ठीक है। द डांस इन्वॉल्व ऑल थ्री कंपोनेंट, नृत्य और नाट्य, ठीक है, ये देखेंगे नृत्य और नाट्य तीन होते हैं इसके अंदर, क्या पढ़ रहे हैं अपन, कुचिपुड़ी डांस पढ़ रहे हैं, कुचिपुड़ी डांस के अंदर तीनों ही कंपोनेंट्स होते हैं, सारे कंपोनेंट्स होते हैं, नृत्य एंड नाट्य, ठीक है। देखते हैं नाट्य क्या होता है, नाट्य का मतलब ड्रामेटिक्स मतलब कि ड्रामा करना, ठीक है, कोई करेक्टर का रोल प्ले करना, दैट इज नोन एज व्हाट, दैट इज ड्रामेटिक्स नाट्य। नृत्य का मतलब क्या होता है, इज एसेंशियली एक्सप्रेशनल परफॉर्म स्पेशली टू कन्वे द मीनिंग ऑफ ए थीम और द आइडिया, कोई थीम और आइडिया होता है, एक्सप्रेशनल डांस होता है नृत्य, ठीक है। और नृत्य का मतलब क्या होता है, प्योर डांस, इसके अंदर डांस ही होगा बस, और इसके अंदर ना एक्सप्रेशन होंगे, ना ड्रामास होंगे, ना एक्सप्रेशन होंगे इसके अंदर, डू नॉट एक्सप्रेस एनी मूड, नॉट डू दे कन्वे एनी मीनिंग, कोई मीनिंग नहीं होता, कोई एक्सप्रेशन नहीं होता, कोई मूड नहीं होता इसके अंदर, कोई ड्रामा नहीं होता, दैट इज नोन एज व्हाट, दैट इज नोन एज नृत्य। तो नाट्य, नृत्य और नृत्य, ये तीन चीजें हैं इसके अंदर, राइट। अब नाट्य के अंदर क्या है, ड्रामेटिक है, ये आपको याद रखें, नृत्य के अंदर एक्सप्रेशनल है, ठीक है, और नृत्य का मतलब क्या है, प्योर डांस है, ठीक है, इसके अंदर कोई मूड नहीं होता, डू नॉट एक्सप्रेस एनी मूड, नॉट डू दे कन्वे एनी मीनिंग, ठीक है। तो ये आपको याद करना है, नाट्य, नृत्य और नृत्य, ठीक है। अब फीचर्स क्या है इसके, और फीचर्स क्या है, देखिए इसके अंदर बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, ठीक है, अपार्ट फ्रॉम द ग्रुप परफॉर्मेंस देयर आर सम पॉपुलर सोलो एलिमेंट्स इन कुचिपुड़ी एज वेल, ठीक है। पहला होता है मंडुक शब्दम क्या होता है, टेल द स्टोरी ऑफ फ्रॉग, एक स्टोरी फ्रॉग की स्टोरी सुनाई जाती है इसके अंदर। फिर होता है तरंगम, ठीक है, दिस इज इंपॉर्टेंट, ये डायरेक्टली क्वेश्चन आता है, तरंगम इज रिलेटेड टू कुचिपुड़ी, राइट। द डांसर परफॉर्म विद हिज हर फीट ऑन द ब्रास प्लेट पे डांस करती है, बैलेंसिंग ए पॉट ऑन द वाटर, तो इसमें स्टंट मार रहे हैं, देखिए स्टंट कैसे मार रहे हैं इसके अंदर, ये देखिए, हाँ ये तरंगम के अंदर देखिए क्या कर रहे हैं, कि ये तो पॉट रख रखा है इधर, ठीक है, और इधर देखेंगे तो ब्रास प्लेट है, ब्रास प्लेट पे इस तरह से खड़े हैं और इसके ऊपर डांस कर रहे हैं, ठीक है। दिस इज हाउ, देखो शी इज वेरी कॉन्शियस, इसको लग रहा है कि गिर जाएगा, राइट, एंड शी इज वेरी कॉन्फिडेंट, राइट। तो यहाँ पर ये डांस भी कर रहे हैं, मुद्राज भी बनाएंगे, सब कुछ करेंगे, राइट, और ये गिरना भी नहीं चाहिए, इसकी जगह कभी कभार ज्यादा कॉन्फिडेंट आ जाता है तो यहाँ पे दिया रख लेते हैं, ठीक है। तो ये सब चीजें आपको याद रखना, दिस इज तरंगम कुचिपुड़ी, आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन, ठीक है। चलिए सो अब इसके अंदर नेक्स्ट होता है जलाचित्रा नृत्यम, ठीक है, जल चित्र नृत्यम, ठीक है। इसके अंदर क्या करते हैं, इसके अंदर टूज जो होते हैं उससे क्या करते हैं, उससे एक इमेज बना देंगे, डांस करते करते एक इमेज बना देंगे। अब ये देखिए इसके अंदर ये डांस कर रही थी, यहां से स्टार्ट कर रहा था डांस और इसने इमेज बना दी इसे टूज से, ठीक है, और फिर हटाकर ये देखा तो ये बन गया भाई,
ये होता है टैलेंट, इसे बोलते हैं टैलेंट, और ये दिखाते हैं इसके अंदर जलचित्रम के अंदर, ठीक है। तो आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। जलचित्रम एंड तरंगम, तरंगम इज रिलेटेड टू व्हाट, इज रिलेटेड टू कुचिपुड़ी डांस, राइट। रूबी मलिक इज आस्किंग सर व्हेन विल एनवायरमेंट क्विज विल बी देयर, संडे 10 AM, ठीक है। एक क्लास संडे 10 AM होगा और एक होगा संडे को, नेक्स्ट संडे को आई थिंक 5 PM, ठीक है। इस ये दोनों बन चुके हैं क्लासेस, ठीक है, स्पेशल क्लासेस के अंदर होगा, तो डू ज्वाइन दिस वन, ठीक है। तो इसके अंदर अपन एनवायरमेंट और कल्चर दोनों कर लेंगे, राइट। चलिए तरंगम डांस, ये तरंगम आप समझ गए होंगे, राइट। अब नेक्स्ट इज मोहम्मद इकबाल। मोहम्मद इकबाल क्यों आ गए न्यूज के अंदर, क्योंकि एक हेडमास्टर थे कहाँ के, उत्तर प्रदेश के, वह रिसेंटली सस्पेंड कर दिया गया, क्योंकि उन्होंने अपने स्टूडेंट से बोला कि भाई मोहम्मद इकबाल के पोएम है वो गाओ, ठीक है। राष्ट्रीय गान की जगह उन्होंने ये जो मोहम्मद इकबाल की पोएम थी वो क्या हो गया, वो उन्होंने जो अपनी प्रेयर असेंबली थी उसके अंदर स्टूडेंट्स ने उसके अंदर रिसाइटेड कर दी, राइट। सो दैट्स व्हाई इट इज इन द न्यूज, मोहम्मद इकबाल। अब पोएम क्या थी वो समझते हैं, राइट। दिस इज द पोएम, लब पे आती है दुआ बन की तमन्ना मेरी, जिंदगी शमा की सूरत हो खुदाया मेरी, ठीक है। ए वेरी ब्यूटीफुल लाइन, और ऐसे बहुत सारी लाइन है इसके अंदर, पूरी बड़ी सारी पोएम है। तो इसका मतलब क्या है, लब मतलब लिप्स पे आती है, ठीक है, लब पर आती है, दुआ दुआ मतलब दुआ, जो मन से दुआ निकालते हैं, ठीक है, सबको बताओ, बन के तमन्ना मेरी, और वो दुआ इज इक्वल टू तमन्ना, यहाँ पर क्या हो रहा है, दुआ और तमन्ना, मतलब मेरी तमन्ना और मेरी दुआ एक ही है, क्या है मेरी दुआ और तमन्ना, ठीक है, क्या आती है तमन्ना दुआ बनकर, ये क्या आती है, ठीक है। जिंदगी क्षमा की सूरत हो खुदाया मेरी, जिंदगी जो मेरी हो क्षमा की तरह हो, क्षमा क्या करती है, खुद जल जाती है और दूसरों को रोशन कर देती है, ठीक है। अच्छी शायरी हो गई, खुद जलकर दूसरों को रोशन कर रही है, तो क्षमा की सूरत हो खुदाया मेरी, ठीक है। हे खुदा, मेरी ये तमन्ना दुआ बनकर आती है मेरे लबों पे, कि मेरी जिंदगी जो हो वो क्षमा की तरह हो, क्षमा की सूरत की तरह हो, जो कि जल जाए खुद और लोगों को उजाला कर दे, दैट इज मोहम्मद इकबाल। ये पोएम इसके अंदर गा दी गई थी, किसके अंदर, असेंबली हॉल के अंदर, राष्ट्रीय गान की जगह। तो इनको हेडमास्टर को कहा कि भैया डाटा वाइप है ये, दिस इज नॉट राइट, ठीक है, दैट्स व्हाई इट इज इन द न्यूज। फिलॉसफी ऑफ सेल्फहुड, इनकी जो फिलॉसफी थी वो फिलॉसफी ऑफ सेल्फहुड थी, ठीक है। डेल्ट विद द इंटेलेक्चुअल एंड कल्चरल रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इस्लामिक वर्ल्ड, इस्लामिक वर्ल्ड को कल्चरल और इंटेलेक्चुअल रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इस्लामिक वर्ल्ड इनको बोला जाता है, राइट। हिज बेस्ट नोन उर्दू वर्क, अब ये याद कर लेना बच्चों, ये आ सकते हैं, गैब्रियल स्विंग, कॉल ऑफ मार्चिंग बेल, रॉड ऑफ मोसेस एंड अ गिफ्ट फ्रॉम द हिजाज, ठीक है। ये सब इनके क्या है, अच्छे बेस्ट नोन वर्क्स हैं, ठीक है, उर्दू के अंदर है बेस्ट नोन वर्क्स, राइट। सो सारे जहां से अच्छा, ठीक है, इन्होंने लिखा था फ्रॉम फॉर्मली नोन एज तारे तराने, तराने हिंदी, ठीक है, इज एन उर्दू लैंग्वेज पेट्रियोटिक सॉन्ग फॉर द चिल्ड्रंस रिटन बाय द पोएट व्हाट मोहम्मद इकबाल इन द गजल स्टाइल ऑफ उर्दू पोएट्री, राइट। द पोएम वॉज पब्लिश इन 1904, सारे जहां से अच्छा हिंदू से था हमारा, ठीक है, तराने ए हिंदी, राइट। सो फॉर्मली नोन एज, ठीक है, द पोएम वॉज पब्लिश इन 1904। ये कुछ मोहम्मद इकबाल के बारे में, इनको अभी कॉन्ट्रोवर्शियल फिगर है मोहम्मद इकबाल, ठीक है, हमारी कंट्री के अंदर ये कॉन्ट्रोवर्शियल फिगर है, बिकॉज इनको पाकिस्तान मूवमेंट, ये इसे बोलते हैं कि इन्होंने पाकिस्तान मूवमेंट के इंस्पायर करा था, इन्होंने एक स्पीच दी थी उससे इंस्पायर हुआ था व्हाट, पाकिस्तान मूवमेंट, ठीक है, और हमारी कंट्री से पाकिस्तान चला गया, ठीक है। इज ऑल्सो नोन एज स्पिरिचुअल फादर ऑफ द पाकिस्तान, पाकिस्तान के स्पिरिचुअल फादर भी इनको बोला जाता है। तो आपसे पूछा जाए कि हु इज द स्पिरिचुअल फादर ऑफ पाकिस्तान, तो मोहम्मद इकबाल, ठीक है, राइट, पूछेंगे नहीं वैसे ऐसा। इन 1930 ड्यूरिंग द 25th सेशन ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के 25th सेशन के अंदर इलाहाबाद के अंदर ही डिलीवर्ड हिज मोस्ट फेमस प्रेसिडेंशियल स्पीच, ऑल्सो नोन एज इलाहाबाद एड्रेस, और इसके अंदर उन्होंने बोला था कि ही पुश्ड फॉर द क्रिएशन ऑफ द मुस्लिम स्टेट इन द नॉर्थ वेस्ट इंडिया। नॉर्थ वेस्ट इंडिया के अंदर क्या है, मुस्लिम स्टेट क्रिएट करने की बात हुई, ठीक है, मोहम्मद इकबाल, ठीक है, 1930 के अंदर 25th सेशन ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग इन इलाहाबाद, ठीक है, तो उसको इलाहाबाद एड्रेस भी बोला जाता है, फेमस एड्रेस है जो उन्होंने दिया, राइट। अब ये देखिए पंचवाद्यम, ठीक है, पंचवाद्यम मतलब पांच तरह के वाद्यम है, ठीक है, तो देखो एक तो ये रहा, ठीक है, इस तरह के पांच तरह के क्या है, वाद्यम है, ठीक है, तो पंचवाद्यम क्या है ये हम इसके अंदर पढ़ते हैं, राइट। पंचवाद्यम लिटरली मीन्स ऑर्केस्ट्रा ऑफ फाइव इंस्ट्रूमेंट, पांच इंस्ट्रूमेंट है इसके अंदर, ठीक है, इट इज ए टेम्पल आर्ट दैट इज इवोल्ड इन द केरला, ठीक है, आपने देखा होगा टेम्पल के अंदर ये सब चीजें लेकर बैठे होते हैं और इनको सबको एक साथ बजाते हैं, ठीक है,
तो ये क्या होता है, मेलोडियस साउंड एक निकलती है इससे, ठीक है। तो पंचवाद्यम इनको बोलते हैं, राइट। अब इसके अंदर कौन कौन से हैं इसको देख लो एक बार। पंचवाद्यम इज कैरेक्टराइज बाय पिरामिड लाइक रिदमिक स्ट्रक्चर विद ए कॉन्स्टेंटली इंक्रीजिंग टेम्पो, धीरे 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 टेम्पो बनता है, ठीक है। फिर भक्तों के अंदर जोश आता है और फिर बहुत अच्छा सा टेम्पो बन जाता है, ठीक है। कपल्ड विद ए प्रोपोर्शनल डिक्रीज इन द नंबर ऑफ द बीट्स इन द साइकिल, ठीक है। बीट्स कम होती रहती हैं, ठीक है, कमिंग साइकिल्स के अंदर बीट्स कम होती रहती है और टेम्पो बढ़ता रहता है, राइट। तो इसको क्या बोलते हैं, पंचवाद्यम, राइट। पंचवाद्यम लिटरली मीन्स एन ऑर्केस्ट्रा ऑफ फाइव इंस्ट्रूमेंट, इट इज टेम्पल आर्ट फॉर्म दैट हैज इवॉल्व्ड इन द केरला, केरला के अंदर इवॉल्व होती है। और फाइव इंस्ट्रूमेंट ये है तिमला, मडलम, ठीक है, इथलम, इडका और कोम्बू, ठीक है। ये पांच इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो कि मैंने आपको दिखाए थे अभी, दिस फाइव इंस्ट्रूमेंट्स आर देयर, राइट। सो आई होप दिस इज क्लियर, पंचवाद्यम क्या है, तो ये भी आप देख लीजिएगा, ये सारे याद करने के हैं, ठीक है, आप याद कर लीजिएगा इनको, राइट। चलिए मंडकेश्वर टेम्पल, मंडकेश्वर टेम्पल क्या है, देखिए नागारा ग्रुप ऑफ टेम्पल्स के अंदर है मंडकेश्वर टेम्पल, और नागारा ग्रुप ऑफ टेम्पल्स का कुछ फीचर्स होते हैं, वो फीचर्स मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, राइट। तो देखिए पंचायतन स्टाइल, ठीक, पंचायतन स्टाइल का मतलब क्या होता है, मेन जो ये होता है मेन टेम्पल होता है वो यहाँ पर होता है और यहाँ पर इसकी सब्सिडरी श्रेन्स होती हैं, ठीक है। दिस इज नोन एज पंचायतन, 4+1 पंचायतन स्टाइल ऑफ टेम्पल, ठीक है। सेकेंड क्या होता है इनका फीचर, सेकेंड जो फीचर है नागारा ग्रुप ऑफ टेम्पल्स का, प्रेजेंस ऑफ असेंबली हॉल्स और मंडप और असेंबली हॉल्स, ठीक है। कि मंडप का मतलब होता है कि इसके आगे जो जगह है, ठीक है, ये आपको दिख रहा होगा, ये जो जगह है इसको क्या बोलेंगे, इसको मंडप बोलेंगे, ठीक है, और असेंबली हॉल, ठीक है, ये होते हैं इसके अंदर। कोई वाटर टैंक नहीं होते और रिजर्वायर्स नहीं होते इसके अंदर प्रेजेंट इन द टेम्पल्स। टेम्पल्स वर जनरली बिल्ट ऑन द अप्रेस प्लेटफॉर्म, अप्रेस प्लेटफॉर्म पे इसको बनाया जाता है इस टेम्पल, ठीक है। तो दिस इज नोन एज मार्कंडेश्वर टेम्पल, नागारा ग्रुप ऑफ टेम्पल के अंदर ये आता है, राइट। चलिए अब देखिए इसके अंदर नागारा ग्रुप ऑफ टेम्पल के अंदर कुछ शिखराज होते हैं, वो अब मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। एक तो होता है लतीना और रेखा प्रसाद, ठीक है, लतीना और रेखा प्रसाद, दूसरा है फमशाना और तीसरा है वल्लभी, ठीक है। तो ये क्या है, स्क्वायर, ये टाइप्स हैं, ठीक है, किस तरह के टाइप्स हैं नागारा ग्रुप ऑफ टेम्पल्स के। इसके अंदर क्या होता है, स्क्वायर एट द बेस के अंदर स्क्वायर होगा, एंड द वॉल कर्व्ड इनसाइड, वॉल जो होगी इनसाइड कर्व्ड होगी, टू अ टॉप अ पॉइंट एट अ टॉप, एक पॉइंट इस तरह का ये टेम्पल होगा, ठीक है। इसके अंदर बेस जो होगा वो क्या होगा, लटीना का अंदर बेस जो है दैट इज स्क्वायर शेप बेस, ठीक है, इस राइट। और फंक्शाना के अंदर क्या होगा, दे हैव ब्रॉडर बेस है इनका, ठीक है, और हाइट इनका छोटा है, ठीक है, हाइट इनका छोटा होता है, दैट इज नोन एज फंक्शाना, ठीक है। और वल्लभी, दे हैड ए रेक्टेंगुलर बेस विद अ रूफ राइजिंग इनटू वॉल्टेड चैम्बर्स, ठीक है, रेगुलेटेड बेस है, ठीक है, रेक्टेंगुलर बेस है, सॉरी रेक्टेंगुलर बेस है इसका, ठीक है। और क्या है, चैम्बर्स की फॉर्म के अंदर क्या है, ये आगे की तरफ रूफ जो होगी वो चैम्बर्स की फॉर्म के अंदर जाएगी आगे, राइट। सो दिस इज वन लठीना और रेखा प्रसाद, फमसाना एंड वल्लभी, राइट। तो इस तरह के टेम्पल्स होते हैं। तो इसके अंदर देखें नागारा टेम्पल्स, दिस द वर्टिकल एंड ऑफ द शिखरा एंडेड इन टू द हॉरिजेंटल फ्लूटेड डिस्क। देखो शिखर के जो वर्टिकल एंड होते हैं वो एक फ्लूटेड डिस्क के ऊपर एंड होते हैं, ठीक है। इस फ्लूटेड डिस्क को बोलते हैं अमलक। अभी मैं इसकी पिक्चर डालना भूल गया इसके अंदर, ठीक है, वरना मैं आपको अच्छे समझा देता हूँ, आप देख लीजिएगा अमलक, ठीक है। वर्टिकल एंड ऑफ शिखराज एंडेड इन टू द अमलक, ठीक है, इन हॉरिजेंटल फ्लूटेड डिस्क नोन एज अमलक, ठीक है। वॉल डिवाइडेड इन टू थ्री वर्टिकल प्लेन्स, ठीक है, तीन वर्टिकल प्लेन्स के ऊपर वॉल डिवाइड है, जिसको बोलते हैं रथास, इनको रथास बोलते हैं। इस रथास के अंदर क्या होता है, हर एक के अंदर किसी गॉड की मूर्ति रखी हुई है, राइट। वॉल इज डिवाइडेड इनटू थ्री वर्टिकल प्लेन्स नोन एज रथास, दीज आर नोन एज थ्री रथ टेम्पल्स, इसलिए इनको त्रिरथास टेम्पल्स भी बोला जाता है, राइट। और देखिए पंचतंत्र और पंच रथास, ठीक है, और सप्त रथास और नवरथास, इस तरह से क्या होता है कि और भी होते हैं इसके अंदर, इस तरह के और भी चैम्बर्स होते हैं। अगर पांच चैम्बर होंगे तो उसको पंचरथा बोलेंगे, ठीक है, सात चैम्बर होंगे सप्तरथा बोलेंगे, नौ चैम्बर्स होंगे तो नवरथा बोलेंगे। एम्बुलेटरी पासेस और प्रदक्षिणा पथ अराउंड द सेंक्टम सेंक्टोरम वॉज कवर्ड, ठीक है। तो एम्बुलेटरी पाथ जो होता है वो सेंक्टम सेक्टोरम के जहाँ पर मूर्ति रखी होती है वो सेंक्टम सेक्टोरम होता है, उसके अराउंड होता है और वो कवर्ड होता है, वो पाथ जो है वो दैट इज कवर्ड वन, ठीक है, वो पाथ जो है वो कवर्ड है, ठीक है। तो दिस इज नोन एज व्हाट, मार्कंडेश्वर टेम्पल, नागारा ग्रुप ऑफ टेम्पल्स, राइट। सो दिस इज ऑल अबाउट टुडेज क्लास एंड दिस इज द न्यूज फॉर यू।
जुलाई मंथ का करंट अफेयर्स दैट इज गोइंग टू बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एक मैराथन सेशन अपन लेकर आ रहे हैं, इसी तरह से अपन क्या करेंगे जुलाई के बाद जब तक तुम्हारा प्रीलिम्स नहीं होता है, ठीक है, आई होप अक्टूबर में हो जाए पर नहीं होता है तब तक अपन क्या करते रहेंगे इस चीज इस तरह से मैराथन सेशन के थ्रू कंप्लीट करते रहेंगे, राइट। कंप्लीट करंट अफेयर्स ऑफ द जुलाई मंथ फॉर प्रीलिम्स 2020, ठीक है, दैट इज गोइंग टू हैपन ऑन 5th अगस्त। 5th अगस्त को ये होगा 4 PM पर, तो सेव द डेट, राइट। एंड दिस इज ऑल अबाउट टुडेज क्लास एंड हियर इज द सब्सक्रिप्शन सब्सक्रिप्शन थिंग, राइट। फॉर 1 ईयर इट विल कॉस्ट यू अराउंड 44,000। देखिए अन अकेडमी के सब्सक्रिप्शन, ठीक है, अभी 1 ईयर के लिए 44,000 के लिए एंड 2 ईयर्स के लिए 64,000। इफ यू यूज दिस कोड लाइव डीवी यू विल गेट 10% डिस्काउंट प्लस यू विल गेट माई गाइडेंस ऑल्सो हाउ टू यूज द प्लेटफॉर्म, राइट। एंड इन सिंगल सब्सक्रिप्शन यू विल गेट फॉलोइंग फीचर्स, ठीक है, ये सब चीजें होंगे प्लस 80+ टॉप एजुकेटर्स आर देयर विद यू, ठीक है। And for any queries on subscription, you can call me on this number 8782487304 and on Telegram group, I will upload the PDF. That's all for today's class. Thank you so much, guys. Bye-bye. Take care. Have a nice day.